الحمد لوليه والصلاة والسلام على نبيه وعلى آله وأصحابه وأولياء أمته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود صدق الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله محترم ناظرین کرام آج اعتکاف کے حوالے سے چند ایک باتیں میں آپ کے سامنے عرض کروں گا میری آپ ناظرین سے گزارش ہے میرے اس چینل کو سبسکرائب فرمائیں اور تبلیغ دین کی نیت سے اسے آگے وائرل بھی فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم واجب الاحترام اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم کے اندر ارشاد فرمایا ترجمہ مفہوم سماعت فرمائیں ہم نے تاکید فرمائی ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کو کہ میرا گھر خوب ستھرا کرو للطائفین طواف کرنے والوں کے لیے والعاکفین اعتکاف کرنے والوں کے لیے والرکع السجود اور رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے محترم ناظرین کرام اس آیہ مبارکہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جلیل القدر پیغمبروں کو مسجد کی اور اللہ کے گھر کی اپنے گھر کی صفائی اور ستھرائی کرنے کا حکم دے رہا ہے معلوم ہوا کہ اللہ کے گھر کی صفائی کرنا یہ حضرات انبیاء علیہ السلام کی سنت مبارکہ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے اور دوسرا جو ہمارے موضوع کے ریلیونٹ ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اعتکاف میں بیٹھنے والوں کے لیے بھی اپنے حرم کو اور اپنے گھر کو پاک اور صاف کرنے کی تاکید ارشاد فرما رہا ہے محترم ناظرین کرام اعتکاف کا معنی یہ ہے کہ بندہ ہر شے کو چھوڑ کے اپنے ماں باپ بیوی بچوں کو اولاد کو کاروبار کو ہر شے کو چھوڑ کے وہ اللہ تعالیٰ کے گھر مالک حقیقی کے دروازے پہ آ کے بیٹھ جاتا ہے اور پھر اس کی یہ نیت ہوتی ہے کہ مالک کریم اب میں تیری بارگاہ میں آ گیا ہوں اس وقت تک یہاں سے نہیں جاؤں گا جب تک کہ مغفرت اور بخشش کا مجدہ جافدہ تو اپنے ذمہ کرم سے مجھے عطا نہیں کر دیتا واجب الاحترام محترم ناظرین کرام اعتکاف کی تین قسمیں ہیں پہلا یہ ہے کہ سنت اعتکاف دوسرا واجب ہے اور تیسرا نفل ہے سنت اعتکاف جو کہ رمضان شریف کے آخری عشرے کے اندر مسلمان جو ہے میرے مسلمان بہن اور بھائی پورے عالم اسلام کے اندر رمضان شریف کے آخری عشرے میں سنت مصطفیٰ سمجھتے ہوئے آخری عشرے کے اندر اعتکاف فرماتے ہیں اسے سنت اعتکاف کہتے ہیں واجب اعتکاف انسان رمضان شریف کے آخری عشرے میں یا رمضان شریف کے کسی بھی دن جو ہے وہ اعتکاف بیٹھنے کی منت مانگے کہ میرا فلاں کام ہو جائے تو میں اعتکاف بیٹھوں گا اسے واجب اعتکاف کہتے ہیں اور تیسرا جو ہے وہ نفل یا مستحب کہہ لیں کہ جب بھی مسجد کے اندر داخل ہوں چاہے وہ نماز کے لیے آئے ہیں یا نماز کے علاوہ مسجد میں حاضر ہوئے ہیں تو اس وقت نفلی اعتکاف کی نیت فرما لیں نوائت سنت الاعتکاف منہ سے کہیں تو زیادہ بہتر ہے لیکن اگر نیت بھی زبان نیت ارادے سے یعنی دل سے اگر کہہ لے کہ میں اعتکاف کی نیت کرتا ہوں تب بھی جتنی دیر تک مسجد میں ٹھہرا رہے گا اسے اعتکاف کا ثواب ملتا رہے گا واجب الاحترام محترم ناظرین کرام ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان شریف کے آخری عشرے کا اعتکاف فرمایا کرتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال مبارک کے بعد اور آپ کے ظاہری پردہ فرمانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہن امت کی مائیں آپ اعتکاف فرمایا کرتی تھیں واجب الاحترام محترم ناظرین کرام
दुर्रे मंसूर के अंदर नबी अकरम सल्लम की एक प्यारी हदीस पाक है कि एक दिन का इतकाफ करने का इतना सवाब है। आका करीम अलैहिस्सलाम ने शाह फरमाया कि मोतकिफ और जहन्नम के दरमियान तीन खंदक अल्लाह तबारक व ताला हायल फरमा देता है और हर खंदक के दरमियान इतना फासला है जितना मगरिब और मशरक की दरमियानी मुसाफत है। वाजिब अल-एहतराम नाज़रीन कराम, हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम जिसका मफहूम ये है, आका करीम ताजदार ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आप रमज़ान शरीफ के पहले अशरे के अंदर आका करीम अलैहिस्सलाम ने इतकाफ़ फरमाया शब कदर की तलाश के लिए, फिर रमज़ान शरीफ के दरमियानी अशरे में शब कदर की तलाश में आपने इतकाफ़ फरमाया और फिर आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया ऐ मेरे सहाबा ऐ मेरे मतियो, मैंने शब कदर की तलाश के लिए पहले अशरे में फिर दूसरे अशरे में इतकाफ़ फरमाया, फिर अल्लाह ने मुझे ख़बर दी इसे रमज़ान शरीफ के आखिरी अशरे की ताक रातों के अंदर तलाश करो, सो तुम में से जो मेरे साथ इतकाफ़ करना चाहता है वो इतकाफ़ करे। तो ये हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला से मिशकात शरीफ की हदीस पाक है, उसका मफहूम मैंने आपके सामने अर्ज़ कर दिया है। इस हदीस पाक से ये मालूम होता है कि इतकाफ़ आका करीम अलैहिस्सलाम की प्यारी सुन्नत मुबारक है और शब कदर जो हज़ार महीनों से अफजल है, जिसे अल्लाह पाक ने कुरान के अंदर खुद बयान किया, उसको तलाश करना उस रात को और इबादत करना ये ताजदार ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। वाजिब अल-एहतराम, जो शख्स सवाब की नियत से ईमान के साथ इतकाफ़ करे अल्लाह ताला उसके सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। लेकिन मेरे मोहतरम नाज़रीन किराम ये बात याद रखें, अगर किसी की हक तलफी की है, किसी का माज़ अल्लाह माल छीना है, किसी की प्रॉपर्टी को गसब किया, किसी का पैसा देना है, किसी का दिल दुखाया है, यानी हुकूकुल इबाद के जो मामलात हैं वो अलग माफ़ करवाने पड़ेंगे। ये नहीं कि बंदा इतकाब में बैठ गया अल्लाह माफ़ करे और किसी की प्रॉपर्टी गसब की थी, किसी की हक तलफी की थी, यतीम का माल खाया था, अल्लाह हाज़र कयास अलमान लफीर, और फिर वो इतकाब में बैठ जाए तो कहे जी मेरे सारे गुनाह माफ़ हो गए। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन ये ज़रूर है। हाँ, मैं ये समझता हूँ कि अगर ऐसा बंदा भी इतकाब में बैठ जाएगा तो हो सकता है किसी आलम दीन की बात को सुने या तोबा करने की वजह से, दीनदारों की सोबत में रहने की वजह से, मस्जिद की बरकत से, मस्जिद में रहने की बरकत से अल्लाह उसके दिल के अंदर खौफ पैदा कर दे और इतकाफ में ही या इतकाफ में उठते साथ ही वो जिसका हक देना था उसको अदा कर देगा, या फिर उसका जो हक तलफी की थी उसको दूर कर देगा, या दिल आज़ारी की थी उससे माफ़ी मांग लेगा। यकीनन बहरहाल दीनदारी के दीन के नज़दीक होने के और दीनदारों की सोबत के मस्जिद के आने में यकीनन फ़वाद तो ज़रूर हासिल होंगे, लेकिन बेहतर यही है कि वो जिन जो काम किए थे, हक तलफी ना की थी, अलमान अलफीज़, किसी का माल खाया था, किसी की प्रॉपर्टी गसर की थी माज़ल्लाह, तो तौबा करनी चाहिए और उसका हक अदा करके फिर ही वो इतकाफ के लिए बैठे तो ये मुनासिब है। वाजिब अल-एहतराम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, आप फरमाते हैं कि जिसने रमज़ान शरीफ में 10 दिन इतकाफ़ फरमाया किया उसको 2 हज और 2 उम्रों का सवाब मिलेगा। वाजिब अल-एहतराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार अहदीस मुबारका इसके ऊपर हैं कि इतकाफ़ करने वाले को अल्लाह तबारक व ताला जो है वो बड़ी बरकत अता फरमाता है। मोहतरम नाज़रीन किराम, इस हवाले से जो है वो चंद एक मसाइल भी समा फरमा लीजिए। वाजिब अल-एहतराम इतकाफ़ के हवाले से ये है कि 20 रमज़ान शरीफ को ग़ुरूब आफ्ताब से पहले पहले, ग़ुरूब आफ्ताब यानी अफ्तारी का वक़्त यूँ समझ लें, चूँकि लोग रमज़ान शरीफ के आखिरी शरीफ में इतकाफ़ करते हैं, रमज़ान शरीफ का महीना होता है, इसलिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि सुन्नत इतकाफ़ रमज़ान शरीफ में आखिरी शरे के अंदर 20 रमज़ान शरीफ को मगरब की नमाज से पहले पहले यानी ग़ुरूब आफ्ताब से पहले पहले मोतकिफ को मस्जिद में होना ज़रूरी है। अगर ग़ुरूब आफ्ताब के बाद आएगा तो सुन्नत इतकाफ़ नहीं होगा बल्कि वह नफली इतकाफ़ होगा। इसी तरह जो ख़वातीन हैं वो अपने घर की, इसे घर की मस्जिद कहते हैं, जहाँ पर वो अक्सर नमाज पढ़ती हैं या जिस जो जगह मखसूस और स्पेसिफिक करके रखी हुई है नमाज के लिए, वो उसी जगह के ऊपर इतकाफ़ फरमाएगी। अगर कोई ऐसी जगह ख़ास नहीं की, कभी कहीं नमाज़ पढ़ लेती, कभी कहीं नमाज़ पढ़ लेती हैं और उन्होंने इतकाफ़ बैठना है, मेरी माँ और बहनों ने, बेटियों ने, तो वो ऐसा करें
कि फिर इतकाफ बैठने के लिए इतकाफ बैठने से पहले घर के अंदर कोई मखसूस जगह को मस्जिद मुतय्यन कर लें कि मैं यहाँ पे नमाज पढ़ूंगी और ये मेरी जाए नमाज है, जाए मुसल्ला है, ये मेरी मस्जिद है, मुय्यन करके उसके बाद उसी जगह को नमाज भी पढ़ लें और उसी जगह को जो है वो अपनी जाए इतकाफ भी बना लें। मौजूद नाजरीन किराम, दूसरा मर्द जो है वो जामिया मस्जिद के अंदर इतकाफ बैठे। जामिया मस्जिद किसे कहते हैं? जामिया मस्जिद जहाँ पे बाजमान नमाज होती हो, ईदैन होते हों, जुमा होते हों। लेकिन अगर मर्द हजरात ऐसी मस्जिद के अंदर इतकाफ बैठ गए जहाँ पे बाजमान नमाज नहीं होती, जुमा नहीं होता, ईदैन नहीं होती, उनका इतकाफ फिर भी हो जाएगा, लेकिन फिर उन्हें नमाज ईदैन के लिए, ईद के लिए और जुमा के लिए जो है वो मस्जिद से बाहर जाना पड़ेगा। लेकिन नमाज बाजमात के लिए फुकहा इकराम ने फिर फरमाया कि अफजल फिर यही है कि फिर उसी मस्जिद में जहाँ पे जमात नहीं होती, यानी इमाम और मौज़िन वगैरह वहाँ पे नहीं है, तो फिर अगर इतकाफ बैठ गए ऐसी जगह पे तो फिर वहीं पे वो नमाज अकेले ही पढ़ें। अगर दो तीन अफराद हैं फिर वो इकट्ठे मिल के जो है वहीं पे जमात करा लें, लेकिन नमाज पंजगाना के लिए फिर उसे बाहर जाना, उस जगह से जो है उस जगह से नहीं जाना चाहिए, फुकहा इकराम ने फरमाया। हाँ, जुमा के लिए वो फिर उस मस्जिद से बाहर जा सकता है जहाँ पर जुमा नहीं होता। वाजिबुल एहतराम, इसी तरीके से मसला ये है कि अगर ऐसी मस्जिद दरकार ही नहीं है, अक्सर जगह ऐसा होता है जैसे गांव है, देहात है, तो फिर वो मैंने जैसा कि पहले अर्ज़ किया कि वो ऐसी ही जगह पे बैठ जाए जहां भी मैसर आए, लेकिन जुमे के लिए फिर जो है वो अगर पास कहीं जुमा होता है तो वहां पे वो जाके जुमा पढ़ ले। लेकिन इसके लिए ये मसला भी याद रखे मेरे मुतकफ़िन हजरात, मर्द हजरात, कि वो सिर्फ जो खुतबा है जो अरबी खुतबा, यानी उससे कबल सिर्फ इतना वक्त पहले जाए, अंदाज़ा कर ले कि मैं इतना सफ़र मेरी ट्रैवल है, एक मिनट की, दो मिनट की, चार मिनट की, पाँच मिनट की, दस मिनट की, कि मैं जाऊँगा और सिर्फ सुन्नती अदा करूँगा और इतना वक्त मुझे सर आ जाए, यानी ज़्यादा बहुत पहले नहीं जाना चाहिए, और वहाँ पर सुन्नत अदा करे, फिर नमाज जुमा अदा करे, अगर बकिया सुन्नतें पढ़नी है तो वहाँ पर अदा कर ले। बेहतर यही है कि अपने वापस आके जाए तका पे बकिया नमाज पढ़े। आते और जाते हुए कहीं रुकना, फजूल कामों में मशगूल हो जाना, ये जो है वो इतकाफ़ के मुनासिब नहीं है। उसे फौरन जो है वो अपना नमाज जुमा अदा करके जो है वो वापस अपने जाए तकाफ़ की तरफ पलटना चाहिए। वाजिबुल एहतराम मोहतरम नाज़रीन किराम, इसी तरह औरतों के लिए हैज़ और निफास, अय्याम हैज़ जो माहवारी के दिन होते हर महीने, अय्याम मखसूसा, और नफास जो बच्चे की विलादत के बाद मामलात होते हैं उसको नफास कहते हैं, खून जो आता है उसे नफास कहते हैं। तो औरतों के लिए हैज़ और नफास से पाक होना ये इतकाफ के लिए शर्त है। और इसी तरीके से औरतों को इतकाफ बैठने से पहले ये भी गौर कर लेना चाहिए कि उनके अय्याम मखसूसा अगर इतकाफ के दिन उनके अंदर आ रहे हैं तो वो उन दिनों में फिर वो इतकाफ शुरू ही ना करें, इसलिए कि अगर उन्हें मालूम है कि इस अशरे के अंदर जब मैं शुरू करूँगी इतकाफ तो दरमियान में मेरे अय्याम मखसूसा आ जाएंगे। और इसी तरीके से औरत को जो शादीशुदा है उसे शोहर की इजाज़त देना ज़रूरी है। शोहर की इजाज़त के बग़ैर औरत के लिए जो शादीशुदा है इतकाफ जो सुन्नत है वो उसे नहीं अदा करना चाहिए। वाजिबुल एहतराम, इसी तरीके से मोहतरम नाज़रीन किराम, बग़ैर ज़रूरत शरईया मस्जिद से निकलेगा तो इतकाफ टूट जाएगा। औरतों के लिए भी यही हुक्म है कि वो चाहे जो मखसूस उन्होंने की हुई है ख़वातीन ने और जहाँ में दो नमाज के लिए और अपनी इतकाफ़ के लिए वहाँ पर बैठी हुई हैं, बग़ैर किसी शरी उज़र के ऐसे ही बाहर निकल जाती हैं, उससे उनका इतकाफ़ जो है वो ख़त्म हो जाएगा, टूट जाएगा, फासद हो जाएगा। शरी ज़रूरत क्या है? कज़ाए हाजत के लिए, यानी पेशाब और पखाना के लिए। इसी तरीके से अगर मर्द हजरात ऐसी मस्जिद में बैठे हैं कि जहाँ पे मस्जिद के बिल्कुल मुत्तसिल चार दीवारी के अंदर थोड़ा सा बाहर, यानी कि बाहर से मुराद ये कि अहाते से बिल्कुल दहरी बात है, वाशरूम वगैरह नापाक हैं तो मस्जिद के नाउज़बिल्ला अंदर तो नहीं होंगे, नाउज़बिल्ला में ज़ालिक बाहर होंगे, बाहर से मुराद ये होगी चार दीवारी के अंदर ही, तो वहाँ ऐसे अगर वाशरूम नहीं हैं बल्कि चार दीवारी के बाहर हैं, मस्जिद से बाहर जाना पड़ता है, तो मोतकिफ़ अपनी कज़ाए हाजत के लिए वहाँ पे जा सकते हैं, लेकिन रस्ते में बात नहीं करेंगे, रस्ते में ठहरेंगे नहीं, वहाँ पे अपना जो है वो पेशाब पखाना और अपनी कज़ाए हाजत वगैरह से फारिग होके अगर वजू खाने भी अंदर नहीं है
बाहर से वजू वगैरह करके, और गुसल खाना भी नहीं है, अगर गुसल फ़र्ज़ हो जाए, वाजिब हो जाए उसके ऊपर, तो वो वहाँ पर अपना गुसल वजू वगैरह बना के पाक साफ होके जल्द अज़ल्द उसे वापस मस्जिद के अंदर लौटना चाहिए। इन कामों के लिए मस्जिद के लिए बाहर जा सकता है। यहाँ पे मेरे नौजवान साथियों, यहाँ जो मुतकविन हजरात हैं, जो क्योंकि अक्सर मैं बचपन से इसी फील्ड के अंदर हूँ, भी हम दहिल्ला तारा वाबी रसूल करीम, तो मसाजिद में देखने में आया है कि नौजवान जो हैं, बिलखसूस बच्चे जो हैं, जो होते समझदार हैं, बड़े हैं, तो वो जो है वो इतकाब में बैठते हैं, लेकिन कितनी कितनी देर वजू खाने में खड़े रहते हैं, कितनी कितनी देर वहाँ पे फजूल गुफ्तगू कर रहते हैं। मोजज़ नाज़रीन इकराम, मेरे नौजवान भाइयों और मुतकविन हज़रात, ये इतकाफ नहीं है। इतकाफ तो अल्लाह की रज़ा के लिए बस बैठ जाना है, इबादत करना है, अल्लाह की याद में बैठ जाना है, दुरूद व सलाम पढ़ना है, कोई ना कोई नेक अमल करते रहना है। तो ये तो नहीं है कि मस्जिद में आप तशरीफ़ लाएँ इतकाफ़ के लिए और दुनियावी कामों के अंदर मशगूल हो जाएँ, दुनियावी बातों के अंदर मशगूल हो जाएँ। वजू खाने में तो घंटे घंटा बैठे रहें, और वाशरूम में आप जाने के बहाने वहाँ पे आप सैर व तफरीह करते रहें, ये इतकाफ़ नहीं है। इन चीज़ों से बचना चाहिए। हाँ, कज़ाए हाजत से फारिग हूँ, अपनी ज़रूरत हाजत वजू गुसल वगैरह किया और फ़ौरन वापस अपनी जो है वो जाए इतकाफ़ पे तशरीफ़ लाएँ और वहाँ पे बैठ के अपने ज़िक्र अज़कार के अंदर मशगूल हो जाएँ। वाजिबुल एहतराम, ये एक ऐसी प्यारी इबादत है इतकाफ़, कि आप सो रहे हैं तब भी आपको सवाब मिलेगा, आप सो के उठे हुए हैं दुरूशी पढ़ रहे हैं या खामोश बैठे हैं तब भी आपको सवाब मिलेगा, लेकिन खामोशी कस्तन की खामोशी ही सवाब है, इससे कोई सवाब नहीं है। हाँ, इस नीयत के साथ चुप करना कि मैं बोलूँगा तो मेरी बात से किसी को तकलीफ़ होगी, या फजूल बोलूँगा जिसका कोई फ़ायदा ही नहीं है, जिसका दीन दुनिया के हवाले से कोई फ़ायदा नहीं है, और मस्जिद में ऐसा कलाम करना जायज़ भी नहीं जो मैं बोलूँगा, फिर खामोश रहना इस नीयत के साथ कि मैं बुरी चीज़ों से, बुरी बातों से, बुरे कलाम से बच जाऊँगा, तो इस नीयत से अगर चुप करेगा फिर सवाब है। लेकिन अगर अल्लाह पाक ने उसे ज़िक्र अज़कार आते हैं, कुरान मजीद की तिलावत आती है, दुरूद व सलाम आता है, अच्छा बात करने आती है, तो फ़कत खामोशी ही की नीयत कर लेना कि खामोश रहना ही सवाब है, तो इसमें कोई बेहतरी नहीं है। मुँह को बंद कर लेना ये कोई माना नहीं रखता। तो इसलिए मेरी माएँ घर के अंदर बैठे इतकाफ में, तो वहाँ पर ज़िक्र अज़कार, दुरूद व सलाम जारी रखें। हाँ, थकावट होगी तो सो जाए, तो गहरज नहीं, इंसान की ज़ात का भी उसके ऊपर हक है। इसी तरीके से मुतकफिन हजरात जब इतकाम में बैठें तो इशराक की नमाज़ पढ़ें। नमाज पंजगाना के अलावा इसका वक़्त सुबह जब तुलू आफ्ताब के बाद 18 मिनट बाद, एहतियातन 20 मिनट बाद या 22 मिनट बाद या 25 मिनट बाद, जब आपको मौका मैसर आए, तबीयत इजाज़त दे, 15-18 मिनट के ऊपर 2-3-5 मिनट ऊपर लगा लें, तलु आफ्ताब के 18 मिनट बाद जो है ये इशराक पढ़ लें। फिर चाश का वक़्त जब सूरज खूब जो है वो रोशन हो जाए, उस वक़्त इसके भी आजकल कार्ड छपे मिल जाते हैं, तो इशराक का वक़्त जब सूरज तकरीब काफ़ी रोशन हो जाए उस वक्त चाश की नमाज़ की ज़रूरत पड़ें, काफ़ी टाइम होता है। इसी तरीके से मगरब की नमाज़ के फ़ौरन बाद जब मगरब की नमाज मुकम्मल पढ़ लें, अवाबीन इसे कहते हैं तौबा करने वालों की नमाज़, तो ये दो दो करके ये अवाबीन की नमाज़ भी पढ़ें। फिर रात को तहज्जुद की नमाज भी ज़रूर पढ़ें। इसके अलावा भी अगर वक़्त मैसर आता है तो रात को क़यामुल लैल करें, जितने भी तरावी की नमाज पढ़ने के बाद और तहज्जुद, इसके अलावा जो है अगर वक़्त मिले तो और भी क़याम करें, अगर अल्लाह ने ये तौफीक दी, हिम्मत दी क़यामुल लैल। तो इसी तरीके से मोहतरम नाज़रीन कराम, जो मोतकफ़ीन हज़रात हैं, माएँ और बहनें और मेरे भाई बेटे, ये कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा कुरान मजीद की तिलावत करें, लेकिन तिलावत कोशिश करें बा तर्जुमा और बा तफसीर करें, तो और सोने पे सुहागा है। इसके लिए मुजद्दद दीन व मिल्लत आशिक़ रसूल हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सही मानों में ग़ुलाम अशाह अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का तर्जुमा जो है वो कर्ज़ुल ईमान बेहतरीन तर्जुमा है, और इसकी तफसीर अगर मुख्तसर आप लेना चाहते हैं तो मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाह अलैह या नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह, इसकी मुख्तसर नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह की ये बेहतरीन तफसीर है। थोड़ी सी तफसीर के साथ आप पढ़ना चाहते हैं तो पीर करम शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह की तफसीर ले लें, या शेखुल हदीस अल्लामा गुलाम रसूल सईदी साहब रहमतुल्लाह अलैह वनफ़रल्लाह मरकज़हु आपकी तफसीर ले लेते बयान अल कुरान। तो सही अल अकीदा मुस्तनद आशिक़ रसूल, ऐसा सही अल अकीदा मुस्तनद आलम दीन की एक आसान सी पहचान, आसान सी बताता हूँ, वो ये है कि अल्लाह ताला के सारे नबियों, सारे वलियों, सारे अंबिया अलैहिस्सलाम, सारे वलियों
हुजूर की आल को, हुजूर के असहाब को, सारों को मानने वाला हो, तो वाजिब अल एहतराम ये एक इंतहाई मुख्तसर इख्तसार के साथ सही अकीदा होने की निशानी है। और इसके अलावा फिर तफसील में जितना चले जाएं तो जा सकते हैं, इसमें गुंजाइश बाकी है। ना किसी अल्लाह के वली का, ना किसी अल्लाह के नबी का, ना फरिश्तों का, और इसी तरीके से आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किसी का भी गुस्ताख ना हो, किसी की बेअदबी में अपनी ज़ुबान दराजी ना करता हो, तो ये एक मुख्तसर सी पहचान है सही अकीदा होने की। तो उसकी आप किताबें पढ़ें, दीनी किताबों का मौका मिलता है, और अगर मर्द हजरात हैं तो मस्जिद में उन्हें आलिम दीन की सोबत में बैठने का फ़ायदा मिलेगा, मसाइल पूछने का मौका मिलेगा, तो ये इतका में बैठने की बेशुमार बरकतें जो हैं वो उसे मैसर आएगी। वाजिब अहतराम इतका ज़िंदगी में एक बार तो कोशिश करके, अगर कोशिश कर ही लेना चाहिए अगर अल्लाह उसे इजाज़त दे, क्योंकि हर वक्त मस्जिद में रहने का सवाब मिलेगा, सोना खाना पीना जागना हर शय सवाब, नमाज बाजमात तकबीर उला के साथ जो है वो पढ़ना यकीनी हो जाएगा, गुनाहों से महफूज होने का मौका, मस्जिद से मोहब्बत बढ़ेगी, उलमा और इल्मे दीन से मोहब्बत बढ़ेगी, मस्जिद और आलम दीन की खिदमत का मौका मिलेगा। तो मोतकिफ नजरात जो मस्जिद में बैठेंगे उनसे ये भी गुजारिश है कि मस्जिद की चटाइयों, मस्जिद की दरो दीवार और मस्जिद की चीज़ों के गंदा होने का, आलूदा होने का ये अजहद ख्याल करें, बहुत ख्याल करें, सफाई सुथराई का ख्याल रखें, और मस्जिद की चीज़ों को बेजा सर्फ मत करें, जैसे पानी है ज़रूरत से ज़्यादा, इसी तरीके से बिजली है, तो बग़ैर शरी ज़रूरत के जो आपको ज़रूरत है, ज़रूरत इंसानी है, उसके मुताबिक आप एहतियात के साथ इन चीज़ों को इस्तेमाल करें। खाना पीना कम रखें तो यकीनन आप बदबू से बचेंगे, मुंह की बदबू से, बगलों की बदबू से, सोने से आपको कम नींद आएगी इंशाल्लाह जब कम खाए पिएंगे, क्योंकि तकाब में बैठने का मकसद सिर्फ और सिर्फ इबादत ही है। जब घर को छोड़ दिया, माँ बाप को छोड़ दिया, बीवी बच्चों को छोड़ दिया, तो वाजिब अल एहतराम फिर कम, वो अक्सर लोग एक मकबूला बना हुआ है कि इतकाम में सोना भी सुन्नत है, सोने का भी सवाब है, तो अक्सर कई नौजवानों को देखा है वो सोए पड़े रहते हैं, उनसे कहा जाए तो वो कहते हैं सोना भी सवाब है। इसमें कोई शक नहीं, सोना भी सवाब है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि 24 घंटे आप सोते ही रहें। माज़ अल्लाह ऐसे भी देखे हैं आदमी कि जिनकी नमाज बजमान माज़ अल्लाह सोते हुए निकल जाती है, माज़ अल्लाह तकबीर उला निकल जाती है। तो ये इतकाफ का मेरे नौजवान बहन भाइयों और मेरे मुसलमान भाइयों, ये इतकाफ का मकसद नहीं है। इतकाफ का मकसद तो ये है कि बस अल्लाह ताला के जिक्र पे जो है वो डट जाना है, और जितनी इंसानी कुदरत है उसके ऊपर जो है वो खूब इबादत करनी है। वाजिब अल एहतराम जो चंद एक ज़रूरी बातें थी इतकाफ के हवाले से वो मैंने आपके सामने अर्ज़ कर दी हैं, लेकिन यहाँ पर एक बात ज़रूर अर्ज़ करूँगा, अगर आपके घर के अंदर आपकी माँ बाप की खिदमत के लिए, आपके बीवी बच्चों के मामला देखने के लिए अगर कोई ऐसा कोई मामला ज़रिया नहीं है, तो फिर आप घर के अंदर तशरीफ़ फरमा रहे हैं, इतकाफ़ का सवाब अपने माँ बाप की खिदमत करेंगे, तो यकीनन आपको इतकाफ़ नहीं बल्कि इतकाफ़ से बढ़ के सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह अज़ीम। बूढ़े माँ बाप हैं जिनकी दवाई के लिए, इलाज मुआलजे के लिए, खाने पीने के लिए सिर्फ आप ही हैं, या आपकी बीवी बच्चे जो हैं वो आप ही पर इंसार करते हैं, इसके अलावा उन्हें बड़ी प्रॉब्लम होगी दवाई के हवाले से, खाने पीने के हवाले से, या उन्हें बेपर्दगी का भी आपकी जोजा को अगर बाहर जाने के हवाले से प्रॉब्लम आए, तो फिर आप बेहतर है कि आप इतकाफ़ ना फरमाएं, फिर अपने बीवी बच्चों के हकूक अदा करें और अपने माँ बाप की खिदमत करें। हाँ, अल्लाह ने सहूलतें दी, आपके बहन भाई और भी हैं, या माँ बाप जवान हैं, सेहतमंद हैं, तंदुरुस्त हैं, ऐसा माहौल है, अल्लाह ताला सबको तौफीक दे, तो फिर ज़रूर ये सुन्नत इतकाफ़ जो है वो कर ही लेनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको ज़िंदगी में कम अज़ कम एक बार तो लाजमी, और अल्लाह तौफीक दे सारा माहौल दे, तो फिर हर बार ही सुन्नत इतकाफ़ अदा करने के अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी फरमा दें और तबलीग दीन की नीयत से आपसे वायरल भी फरमाएँ। आमीन वमा अलैहि इल्लल बलाग।